हेलो फ्रेंड्स, ये मेरे पास स्पीकर है 10 इंच का। ये डबल मैग्नेट में है। ये आप मैग्नेट देख सकते हो। ये सबवूफर है। वैसे तो इसकी ये कोयल जल चुकी है। हम इसकी ये कोयल चेंज करेंगे। इसमें जो ये आप मैग्नेट देख सकते हो ये 8 इंच की है। डबल मैग्नेट कर दी। ये बेस और वॉल्यूम बहुत अच्छी तरह से आती है इसमें से। अब मैं इसको रिपेयर करूँगा। इसके अंदर मैं ये कोयल डालूँगा, ये वाली। ये मेरे पास 2 कोयल है। सबसे अच्छी कोयल है ये। क्वालिटी भी इसकी बहुत अच्छी है। चलो मैं इसको अब निकाल लेता हूँ पर्दे को, क्योंकि ये फटा हुआ है थोड़ा सा। ये देखो उखड़ा हुआ है, इसलिए मैं इसको पूरा ही उखेड़ देता हूँ। उसके बाद ये कोयल बहुत ही अच्छी तरह से लग जाएगी। चलो फिर मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ और इसको उखेड़ लेता हूँ। आपके पास यदि ऐसा है स्पीकर तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मैं इसको धीरे धीरे उखेड़ूँगा। जल्दबाजी मत करना क्योंकि फट जाएगा। ये चारों तरफ से निकल चुका है। अब मैं बीच में से कटर से इसको कट करूँगा। ये कोयल ये जो कोयल है ये बहुत ही ज़रूर हो गई है। इसमें जो ये सफ़ेद वाला देख रहे हो ये पत्थर बन चुका है। मैं इसकी थोड़ी वीडियो को स्किप कर देता हूँ क्योंकि बहुत लंबी बन जाएगी। आप इसे चाकू को गर्म करके इसे निकाल सकते हो। चलो फिर मैं पहले ये निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। उस साथ में ये पर्दा भी निकाल लेता हूँ। इसको मैंने उखेड़ लिया है। ये जो इसकी जली हुई कोयल है वो इसके अंदर रह गई है। इसको मैं सबसे पहले इसको बाहर निकालूंगा। इससे पहले ये आपको निकालना पड़ेगा। चलो फिर वीडियो को आगे स्टार्ट करते हैं। ये मैंने निकाल लिया है। अब आप इसकी कोयल जली हुई बाहर निकाल सकते हो। आपके पास यदि कोयल जल जाए तो ये मेरा तरीका जो सबसे बेस्ट है वही आप कर लेना। फ्रेंड्स ये देखो कैसे कोयल इसकी जल चुकी है। ये मैं सबसे पहले जो मैं ये आपको बताता हूँ ये कैसे जली थी। मैंने एक 12 इंच का सीडी तैयार की थी जिसको हम मशीन कहते हैं, एम्पलीफायर वाले की। उसे ये जली है। वो मोसफेट वाला था क्योंकि एक दिन ही उसके ऊपर चला था, दूसरे दिन इसकी कोयल जल चुकी थी। क्योंकि हम ज़्यादा वाट का जब है एम्पलीफायर इसके छोटे स्पीकर पर यूज़ करेंगे तो कोयल तो जलनी है। चलो मैं इसको साइड कर देता हूँ। ये आप देख सकते हो। इसकी आप साफ़ सफाई कर लो। ये मैंने साफ़ सफाई कर ली है। आपको जैसा लगे वैसे आप कर लेना। ये कोयल देख रहे हो आप, मैं इसके अंदर डालूँगा। आपको कोयल इसमें से आधी डालनी है इसके अंदर स्पीकर के। चलो फिर ये मैं लगा लेता हूँ स्पाइडर। इसके अंदर पहले आप कोयल डालो। पहले मैं आप देख लेता हूँ ये कितनी कोयल डलेगी इसके अंदर। इतनी कोयल बाहर रहेगी। चलो फिर मैं ये फेविबॉन्ड वो लगा लेता हूँ।
इसकी बाउंड्री पर। ये मैंने लगा लिया है। पहले मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ, ये अड़ रहा है। इससे थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है मुझे। इसको मैंने बाहर निकाल लिया है। अब मैं ये स्पाइडर लगाता हूँ। ये जो वायर देख रहे हो, ये इसको अंदर की तरफ डाल देना, ऐसे करके। तो फिर ये जो वायर है इसके सामने होनी चाहिए। आप ये जो कोयल लगा रहे हो, आप देख लेना कि ये इसके साथ अटैच ना हो, क्योंकि इससे थोड़ी थोड़ी आवाज़ें भी आती है। चाहे तो आप इसके कोयल के अंदर ऐसे वाला आप कागज़ भी डाल सकते हो। अब मैं ये फेवी बॉन्ड है जो ये इसके कोयल के साथ साथ डाल देता हूँ। आपको यदि मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना साथ में, और कमेंट में मुझे ये बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मैंने फेविकॉल डाल दिया है। अब ये लगाऊंगा मैं, जो इसका मेन चीज़ है, पर्दा। ये जो आप देख रहे हो, ये उस तारों के सामने होना चाहिए इसे। इसके अंदर चला गया। ये मैंने सेटअप कर लिया है। अब मैं इसमें, ये आप देख सकते हो, फेविटाइट, ये दोनों को मिलाकर लगाऊंगा, क्योंकि इसको दोनों को मिलाने के बाद मैं इसके अंदर लगाऊंगा तो ये पत्थर बन जाएगा। ओनली इसमें 10 मिनट लगेंगे सूखने में। चलो फिर मैं इसको लगा लेता हूँ ये पूरी तरह से।
मैंने इसके ऊपर फेविटाइट लगा ली है। अब मैं इसको 10-15 मिनट के लिए धूप में छोड़ दूंगा सुखाने के लिए। स्पीकर को 10 मिनट हो चुके हैं, ये आप देख सकते हो टाइट हो चुका है। अब ये जो फेविबॉन्ड है मैं इसके नीचे लगाऊंगा। चलो फिर स्टार्ट करता हूँ। ये मैंने फेविबॉन्ड लगा ली है। अब मैं इसको मुंदा रख दूंगा चिपने के लिए बाहर धूप में। इनको सूखने के बाद मैं इसमें ये जो वायर दिख रहे हैं इनको सोल्डरिंग करूंगा। चलो फिर मैं इसको धूप में रख देता हूँ। फ्रेंड्स, ये हमारा जो पर्दा है इसके चिप चुका ये। अब मैं इसमें कनेक्शन करूँगा। ये जो वायर देख रहे हो ये वाली, हम इसमें एक एक में कनेक्शन करेंगे। सबसे पहले मैं इसमें ये लपेट लेता हूँ, इसके बाद बाहर कर वायर, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, मैं अभी शाम को वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि सुबह लेट नहीं आती। अंधेरा भी काफ़ी हो चुका है। मेरी वीडियो को आप अंत तक देखना। अभी दूसरी वायर भी मैं इसमें लपेट लेता हूँ। अब ये मैंने दोनों वायर लपेट ली है। अब मैं इसको काबी की मदद से ये थोड़ा सा काट देता हूँ। इसके ऊपर मोम छिपा हुआ है कोयल वाले पर। अब मैं ये शोल्डर इसके ऊपर लगा लेता हूँ। अभी मैंने सोल्डर कर ली है। अब मैं इसको टेस्टिंग करता हूँ। यहाँ पे ये नहीं हो रहा है। तो देख लीजिए आवाज़ आ चुकी है। अब मैं इसके ऊपर है जो वो 5 मिनट में चिपने वाली है वो लगा देता हूँ। फ्रेंड्स, ये ट्यूब का मैंने पेस्ट कर लिया है। ये मैं इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि हम जब ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ाकर आवाज़ करेंगे, सॉन्ग बजाएंगे, तब ये जलेगा नहीं यहाँ से कनेक्शन। क्योंकि हम ज़्यादा वो वॉल्यूम बढ़ाकर साउंड को चलाएंगे सॉन्ग को,
तभी यहाँ से टूट जाते हैं वायर। अब ऐसा कुछ नहीं होने वाला। फ्रेंड्स ये मैंने ट्यूब है ये लगा लिया। अब मैं इसको 5 मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ दूंगा, क्योंकि टाइट हो जाएगी। इसके ऊपर हम बाद में केप लगा देंगे। ये स्पीकर हमारा पूरी तरह से रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स ये थोड़ा ये देख रहे हो ट्यूब ये बिखर चुकी है, क्योंकि ये मैंने इसके ऊपर से उखेड़ा था तो ये कमज़ोर हो चुका था। तब मैंने इसके ऊपर थोड़ा फैला दिया है, क्योंकि यहाँ से ना मजबूत रहेगा। चलो फिर 5 मिनट के बाद मैं इसके ऊपर कैप लगाऊंगा। फ्रेंड्स अब मैं इसके ऊपर कैप लगा लेता हूँ। इसके ऊपर पहले हम फेविबॉन्ड डालेंगे इसके साथ ही। वॉश टेस्टिंग मैंने सबसे पहले आपको दिखा दी थी थोड़ी देर पहले। वो मैंने इसलिए की थी क्योंकि जो वायर थे वो सही से कनेक्ट हो जाए। ये मैं इसके ऊपर बैटरी टिका देता हूँ, क्योंकि थोड़ी गीली है ना, इसलिए ऊपर आ रही है। अब मैं इसको छोड़ देता हूँ। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। धन्यवाद। फिर कभी मैं इसकी वॉश टेस्टिंग करके भी आपको दिखाऊंगा। अभी तो मैंने आपको स्पीकर इसको चेक करके दिखा दिया है। बहुत ही अच्छी मतलब है, सही चल रहा है फ़िलहाल तो। इसकी बेस भी अच्छी है। आप ऐसा स्पीकर परचेज़ कर सकते हो। और मैं ये आपको क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि डबल चुम्बक का स्पीकर है तो इसमें जो अंदर कोयल डलने वाली है वो चाहे वो कोयल का मतलब साइज़ लगभग एक ही आता है। इसका मतलब ये नहीं कि ये डबल चुम्बक का तो इसमें बड़ी कोयल आएगी या छोटी आएगी। आप जो कोयल है वही इसमें लगेगी, चाहे सिंगल में लगा लो चाहे डबल में लगा लो, एक ही कोयल होती है इसकी। धन्यवाद।